जी वालेकुम फ्रेंड्स कैसे हैं आप खैरियत से हैं जी मैं आपका, आपका होस्ट, आज आपके एक रेसिपी हम बनाएंगे चिकन मलाई बोटी इसके लिए हमें कुछ जो बोनलेस होगा ये हमने छोटे छोटे काट लिए उसके अलावा दही एक प्याली उसके साथ हमें कुछ मसाले चाहिए नमक तकरीबन डेढ़ चम्मच सूखी मिर्चे एक चम्मच थोड़ा सा कम आधा चम्मच हल्दी का एक चम्मच मेथी का आधा चम्मच हमें गर्म मसाला और एक चम्मच हमें चाहिए पिसा हुआ सूखा धनिया और एक अदर लेमन चाहिए हमें नींबू नींबू हमने काट लिया है अब हम अपनी तैयारी करते हैं इससे पहले क्योंकि हमें तकरीबन दो घंटे पहले पकाने से पहले इसको मैरिनेट करना है चिकन को तो मैं एक बॉल ले लेता हूँ उसमें हम इसमें दही डाल लेते हैं सबसे पहले बड़ी ही सिंपल सी रेसिपी है ये दही में हम सबसे पहले नींबू जो है वो निचोड़ लेंगे एक अदर साइज का नींबू लेके निचोड़ लिया हमने उसमें और जितने ये मसाले हैं इसमें हम ऐड कर देंगे जैसा कि मैंने आपको बताया है सारे मसालों का ये मेथी को आपने थोड़ा सा हाथ से मसल के इसमें डालना है ताकि ये बिल्कुल बारीक बारीक हो जाए सूखी मेथी है ये इसको हमने छुट्टियों से मसल के डाल दिए और बाद में हम इसमें नमक ऐड कर देंगे अब मसाले अपने जिसमें हल्दी है आधा चम्मच टीस्पून एक चम्मच से थोड़ा सा कम सुरख मिर्चें हैं डेढ़ चम्मच नमक है तकरीबन एक चम्मच सूखा धनिया है पिसा हुआ और हाफ टी स्पून इसमें हमने गरम मसाला जो है काली मिर्ची गर्म मसाला है वो ऐड कर दिए इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे मैरिनेशन के लिए ये अच्छा सा महलूल तैयार हो जाएगा इसका मैरिनेशन का इसको तकरीबन तो हमने दो घंटे के लिए मैरिनेट हो करके रखना है पकाने से पहले आराम से इसको आप डाल ताकि ये अच्छी तरह से सारा डूब जाए इसके अंदर कोई हिस्सा जो है चिकन का खुश्क नहीं रहना चाहिए अच्छी तरह से आप उसको डिप कर ले इस महलूल में जो हमने मैरिनेशन का तैयार किया है दही मसाले वाला चिकन के छोटे छोटे क्यूब्स लेने आपने ज्यादा बड़े नहीं चिकन लेना ताकि आप हर लुकमे के साथ आपके हर नवाले के साथ आपके इसमें चिकन आए ये अच्छी तरह से मिक्स कर लें बॉल को नीचे से ऊपर तक इसको मिक्स कर लें बड़ी एहतियात से मिक्स करना आपने इसको जी इस तरह से कि कोई भी जो है चिकन का पीस जो है वो मैरिनेशन के बगैर रहे ना सारी तरह से इसकी कोटिंग अच्छी तरह से हो जाए ये हमने अपना मैरिनेशन तैयार कर लिया है जब तक हम इसको मैरिनेट होने देते हैं दो घंटे के लिए दो घंटे के बाद हम अपना नेक्स्ट स्टेप स्टार्ट करेंगे इसको आप ढांप के रख दें दो घंटे के लिए और अब दो घंटे के बाद हमने इसको तैयार करना है जी हाँ सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल बटन को क्लिक करें और कमेंट करें शेयर करें दोस्तों के साथ थैंक यू वेरी मच हमारे चैनल को जी अब हमने तकरीबन एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है उसको हमने लंबाई के रुख काट लिया एक अदद टमाटर लिया है उसको हमने टुकड़ियों में काट लिया है और उसके अलावा हमें चाहिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक अदद पैकेट क्रीम का तकरीबन ये 250 फिफ्टी क्रीम है और तकरीबन हमने इसमें लंबी साइज़ में हमने मिर्चें काट ली हैं कोई चार से पांच मिर्चें काट लिया हैं अगर आप चाहें तो अदरक भी रख सकते हैं काट के साथ सब्ज़ धनिया काट लिया हमने थोड़ा सा मैंने गार्निश करने के लिए और हमें चाहिए एक डोंगी ऑयल यानि कि तकरीबन हाफ टी कप जो है उसका ऑयल का चाहिए हमें जी हमने चूल्हे पे रख दिया ऑयल गर्म होने के लिए अब हम प्याज इसमें ऐड करेंगे एक कदर जो हमने प्याज लिया था उसको हमने लाइट कलर ब्राउन कलर इसको देंगे गोल्डन ब्राउन कलर में इसको करेंगे ज्यादा इसको हमने नहीं सुरख करना बस इतना करना कि थोड़ा सा इसको अच्छा सा कलर सा आ जाए साइडों से कलर आ जाए उसको थोड़ा थोड़ा ये इसका कच्चापन खत्म हो जाए और पानी इसका खत्म हो जाए इसको हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे ये देखिए ये प्याज अपना रंग चेंज कर रहा है अब आहिस्ता आहिस्ता इसका ब्राउन कलर आ रहा है जो इसका पानी था वो खुश्क होता जा रहा है आप हल्के हल्के से इसको मिक्स करते रहें ताकि ये प्याज इक्वली जो है वो सुरख हो जाए ये ना हो कि कहीं से ज्यादा सुरख हो जाए और कहीं से कच्चा रह जाए ये देखिए काफी हद तक ये ब्राउन हो चुका है अब हम जो नेक्स्ट स्टेप करेंगे उसमें ये करेंगे कि जो हमने चिकन मैरिनेट किया हुआ था दो घंटे पहले उसको हमने इसमें ऐड करना है अभी थोड़ा सा शुरू हो जाए और आप देख हैं कि किस पोजीशन पे है ये थोड़ा थोड़ा रंग इसका ब्राउन होता जा रहा है कि हम इसमें ऐड कर रहे हैं चिकन जो हमने मैरिनेट किया हुआ था जो इसका मैरिनेशन जो है वो भी हमने तकरीबन इसमें सारा डेल लिया है अब हम इस चिकन को फ्राई करेंगे दही अपना पानी भी छोड़ेगा कुछ चिकन का पानी होगा इसमें ये खुद ब खुद जो है ये इसको हम पकाएंगे ताकि ये जो चिकन है अच्छी तरह से पक जाए और कच्चापन जो है इसका ख़त्म हो ये देखें ये पानी छोड़ रहा है चिकन भी और ये चिकन तैयार होता जा रहा आता है है आग हमने दरमियानी रखी हुई है इसमें हमने फुल आग नहीं की हुई दरमियानी आग पे हम इसको पका रहे हैं जब ये पानी थोड़ा कम हो जाए तो इसमें आप टमाटर ऐड कर लें एक अदर टमाटर हमने लग, काटा हुआ था बहुत सिंपल सी रेसिपी है बहुत इजी रेसिपी है अपने घर में बनाएं सबको खिलाएं घर वालों को और बाजार के खाने से ज़्यादा बेहतर है कि आप घर का खाना खाएं बहुत ही मज़ेदार बनती है ये टमाटर डाल के हमने इसको ढाँप के रख दिया है हल्की आग कर दी तक है तकरीबन पंद्रह मिनट तक ये इसको हम ढांप के रखेंगे ताकि दम के अंदर हमारा चिकन जो है वो तैयार हो जाए अच्छी तरह से ढांप दिया हमने आग हमने थोड़ी कम कर दी है पंद्रह मिनट गुजर चुके हैं तो अब हम इसको चेक करेंगे कि ये कितनी हद तक तैयार हो गया जी ये काफी हद तक तैयार हो चुका है और इसकी निशानी वही है कि जब चिकन अपना ऑयल छोड़ने लग जाए तो इसका मतलब है कि ये तैयार हो चुका है ये देखें साइडों पे ऑयल आ रहा है ये देखें ये देखें ऑयल आ रहा है सारा चिकन का ये हमारा तैयार हो चुका है इस वक्त चिकन अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ आते हैं। इसमें हम ये क्रीम का पैकेट जो है पूरा का पूरा इसमें ऐड कर देंगे जी ये तकरीबन एक के जी के करीब चिकन है पूरी एक ब्रस्ट है हैवी चिकन की, तो एक के जी के करीब चिकन बनता है ये और एक पैकेट इसमें हमने ऐड कर दिया है ये। ये ये इनफ होता है क्रीम और इसको बड़ी जल्दी से हमने करना ताकि इसको ये क्रीम खराब ना हो जाए अगर ये ज़्यादा देर इसको पकाया जाता है तो ये क्रीम जो है ना ये खराब हो जाती है हमने जैसे ही इसको डाल लिया है, अब हम इसको फौरन से मिक्स करेंगे सारे चिकन को कि ये सारा अच्छी तरह से क्रीम जो है पूरे चिकन में मिक्स हो जाए बहुत सिंपल बहुत सादा बहुत इजी रेसिपी है ये बाजार में जब आप जाके देखते हैं तो बड़ी महंगी ये डिश मिलती है लेकिन बहुत ही इकोनॉमिकल आजकल जैसे चिकन भी काफी सस्ता है तो आप घर में बनाएं इसको और खाएं और खुद भी खाएं और घर वालों को दोस्तों को खिलाएं बच्चे बड़े शौक से खाते हैं ये ये देखिए अब हमने इसको जैसे ही सारा हमने क्रीम इसकी बनी थी पूरी चिकन के ऊपर आ, आ गई थी तो हमने इसको ड्रिस आउट कर लिया इसके ऊपर हमने धनिया और सबज़ मिर्चें दी दिए सब्ज़ मिर्चों के साथ और धनिया के साथ हमने इसको गार्निश कर लिया अच्छी तरह से तो जी बिस्मिल्लाह करते हैं मैं तो खाने लगाऊँ बहुत ही टेस्टी लग रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह से बहुत मज़ेदार ऐकका लग रहा है इसमें आप अदरक भी डाल सकते हैं लेकिन मेरे बच्चे अदरक नहीं खाते इसलिए मैंने अदरक नहीं डाला तो मैं तो चलाऊँ खाने के लिए और आप तैयारी पकड़ें मेरी रेसिपी को कॉपी करने के लिए इसको लाइक कीजिएगा पेज को शेयर करें लाइक करें और कमेंट कीजिएगा कि आपने ये पकाई तो कैसी लगी ओके टेक केयर अल्लाह हाफिज